दोस्तों, हेल्थ योगी चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपको कुलंजन के कुछ फायदों के बारे में बताता हूँ। यह एक औषधि है जो आप देख रहे हो, अदरक के समान दिखती है। इस औषधि के अनेक फायदे हैं। इस औषधि का नाम कुलंजन है। इसे और भी अन्य नाम से जाना जाता है, कुलीजन या मावरी वच के नाम से भी जाना जाता है। इसका उपयोग आप खांसी में कर सकते हैं। अगर आपको कितनी भी भयंकर खांसी हो, अगर इसका एक टुकड़ा इलायची के बराबर तोड़कर दांत में दबा के चबाने से आपकी खांसी 15 मिनट के अंदर आराम दे देगी। यह बहुत ही अचूक फायदे पहुंचाता है। इसके अनेक और भी फायदे हैं। यह सिर दर्द में भी बहुत ही कारगर है। इसको बारीक पीसकर कपड़े में बांधकर सूंघने से जब छींक आने लगती हैं तो सिर दर्द में बहुत ही लाभ मिलेगा। यह बहुत ही कारगर औषधि है। यह गले को साफ करने में भी बहुत फायदा पहुंचाती है। यह औषधि आप देख रहे हो, अदरक के समान दिखती है। इस औषधि के फायदे बहुत हैं। इस औषधि से फेफड़े की भी सफाई की जा सकती है। अगर आप इसको चबा चबा के खाएंगे तो आपके फेफड़ों में भी सफाई का कार्य करती है। इस औषधि का प्रयोग हमारे द्वारा किया जा चुका है। दोस्तों, इस औषधि का प्रयोग आप एक बार करके जरूर देखें। यह औषधि पंसारी की दुकान पे आराम से आपको मिल जाएगी। इस औषधि का प्रयोग हमारे नज़दीक के लोगों के द्वारा किया जा चुका है। बहुत ही कारगर रही है। अगर ऐसी और भी जानकारी आपको चाहिए तो हमारे चैनल हेल्थ योगी को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।